आप देख रहे हैं स्वदेश न्यूज। इन दिनों हिमाचल में कबड्डी को लेके काफ़ी हलचल मची हुई है। इसके चलते हमारे साथ नेशनल हिमाचल के प्लेयर जिनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है, आइए इनसे कुछ मुद्दों से बातचीत करते हैं। ठाकुर साहब, स्वागत है आपका स्वदेश न्यूज। थैंक यू। सर, इन दिनों काफ़ी आप चर्चा में बने हुए हैं, क्या कारण है सर? देखिए, चर्चा में यही था कि हम लोगों ने आवाज़ उठाई थी फेयर सिलेक्शन को लेकर के कि जो जब भी कभी नेशनल के लिए सिलेक्शन हो तो उसकी राज्य स्तरीय प्रतियोगिता होनी चाहिए, ना कि किसी मेले से आप लोग बच्चों की सिलेक्शन कर लें। तो वो मुद्दा काफ़ी जायज़ भी था हमारा। अभी ये मुद्दा दोबारा इसलिए उठा है क्योंकि जो हमारी टीम खेलने के लिए गई थी वो अभी उनका जो परफॉर्मेंस है उसको लेकर के जब उनसे लोगों ने सवाल किए कि पिछली बार जो टीम है वो 6 स्थान पे रही और इस बार 16वें नंबर पे आ गई, तो उन्होंने किसी न्यूज़ चैनल पे मैंने भी पढ़ा नया दौर पे, तो उन्होंने उसमें प्रधान जी हमारे सचिव ने बोला कि जब भी पद्मश्री अजय ठाकुर जी खेले हैं तब भी जो हमारी टीम है प्री क्वार्टर में हार गई। तो इसलिए आज थोड़ा मुद्दा और ज़्यादा गर्मा गया है। तो मैं इस पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये बिल्कुल गलत बात है जी। पिछले साल तो चलो मैं गया ही नहीं था खेलने के लिए और टीम पिछले साल 6th पोजीशन पे थी, और जब भी हम लोग भी खेले हैं हम लोग कभी प्री क्वार्टर मैच में हम लोग नहीं हारे हैं, हम हमेशा क्वार्टर मैच तक हम लोग गए हैं। तो चलो मैं इनकी बात भी मान लेता हूँ। चलो अगर प्रधान और सचिव जी को लगा कि ये लोग प्री क्वार्टर में हार गए हैं तो मैं इसी चीज़ की तो मैंने बात उठाई थी कि इन लोगों ने फिर क्या किया। अगर मान लो प्री क्वार्टर में हम लोग हार रहे हैं तो जब इनको पता है कि इंडिया टीम का कैप्टन हमारे पास है, एक अच्छे खिलाड़ी हमारे पास है हिमाचल में, तो इन लोगों ने क्या स्टेप उठाए एसोसिएशन में। मेरी उसी चीज़ की तो मेरी डिमांड है कि आप लोग क्यों नहीं प्रॉपर कैंप लगाते, क्यों नहीं एक महीने के कैंप आप लोग लगाते हो, क्यों मतलब कि ऐसा होता है कि हर बार की 5 दिन का काम 7 दिन का कैंप, क्यों हम लोग अपनी टीम को अच्छी लेवल पे लेके नहीं जा सकते। इसी चीज़ की लड़ाई है। सर, क्या आपको लगता है कि आपकी बातों का असर एसोसिएशन पे पड़ेगा? देखिए, मेरी बातों का असर तो नहीं पड़ेगा। आज की डेट में मैं अकेला नहीं हूँ, है ना। मेरे साथ मीडिया जो इतने लोग ये लोग देख रहे हैं, इनका प्यार इतना भरपूर मिला है कि ये बात सरकार के समक्ष चली गई। स्पोर्ट्स मिनिस्टर जी से मेरी बात हुई, उन्होंने मुझे आश्वासन दिया कि अजय हम इसमें जरूर सुधार करेंगे और हम जो एसोसिएशन के खिलाफ जो उचित कार्रवाई है उसको अमल में लाएंगे। उन्होंने एक आदेश भी जारी कर दिया है डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स जी को कि आप इसमें जो कारण है उनका पता लगाइए कि क्यों प्लेयरों में इतना रोष है। तो ये सब आप लोगों की बदौलत हुआ है, जिन लोगों ने ये आवाज़ जो मेरी आवाज़ है इसको हर घर तक पहुंचाया है। और मैं मीडिया का भी बड़ा आभारी हूँ कि यार कम से कम लोगों ने सच का साथ दिया है। आपको लगता है कि एसोसिएशन के ऊपर कार्रवाई होगी सर? आपको पूरा विश्वास है? देखिए, अगर जायज़ अगर देखा जाए तो 100% होगी, क्योंकि एक मेले से इन लोगों ने सिलेक्शन कर लिया बच्चों की जो बिल्कुल रूल के अगेंस्ट है। आप जब भी नेशनल की टीम जाएगी उसके लिए राज्य स्तरीय प्रतियोगिता का होना जरूरी है। आप लोग कभी किसी मेले से आप लोग टीम लेके नहीं जा सकते हो। और अगर 4 महीने पहले एक टूर्नामेंट करवा लिया गया है तो आप लोगों ने कैंप क्यों नहीं लगाया, 5-6 दिन का कैंप क्यों लगाया। ये सब चीज़ों पे सवाल उठेंगे कि ऐसा हुआ क्यों, कैंप क्यों नहीं ये लोग क्यों नहीं लगा रहे ये लोग कैंप। सर, अगर आपकी बातों का कोई असर नहीं होता, आपकी बात नहीं मानेंगे तो अगला कदम क्या होगा आपका? देखिए, अगला कदम कोर्ट का है जी। हम दरवाज़ा खटखटाएंगे कोर्ट का, क्योंकि अब तो ये आवाज़ उठा ही ली है। जब तक इस चीज़ के ऊपर लिखित में कार्रवाई नहीं होगी, अगर मेरी गलती है तो मैं भी सुधारने के लिए तैयार हूँ। अगर मैंने तहश में कुछ जल्दबाजी में कुछ बोल दिया, हम भी एग्री करते हैं कि हम लोग भी बड़े अग्रेसिव हो जाते हैं, पर मेरी जो बातें हैं वो जायज़ हैं। अगर मैं आज बोल रहा हूँ कि जो भी ट्रायल्स है उसमें कम से कम किसी न किसी मीडिया पर्सन को बुलाया जाए और वीडियोग्राफी हो, तो मुझे लगता है कि मैंने कोई गलत कोई बयानबाजी की है। मुझे लगता है कि मैंने एक फेयर चीज़ की मांग की है कि हम कभी एक कमरे में बैठेंगे तो खुद ही डिसीजन ले लें, खुद ही न्याय प्रणाली खुद ही बन जाए। जो हमने कर दिया वो अच्छा है, जो हमारे सेक्टर ने कर दिया वो अच्छा है, ये एक जायज़ नहीं है। आपको पूरी लोगों के सामने कम से कम आपको 1 मंथ के पहले बताना पड़ेगा कि इस डेट को यहाँ पे प्रतियोगिता होने वाली है। कम से कम बच्चों के माँ बाप जाएँ, है ना, हम लोग जाएँ, हम देखें तो सही कि हमारा रिजल्ट क्या रहा है बच्चों का। सभी लोगों को लगे तो सही कि हाँ यार, जैसे कि आपने आज मैच करवा दिया, आप उसी टाइम बता दीजिए ना 1 घंटे में 3 बच्चों की सिलेक्शन की। क्यों आप 3 महीने बताते नहीं हो, लिस्ट को छुपा के रखते हो? जरूरत क्या है जब आपने फेयर ही कर दिया। मेनली आप किसी बच्चे की अपना सिलेक्शन फेयर कर दी, आपको लगता है कि मैंने जायज़ किया है,
कर दो क्लियर यार उसी टाइम। क्या क्या हुआ इसमें? अच्छी बात है, वो तो आपने बड़ा अच्छा काम किया है। जैसे टूर्नामेंट खत्म हुआ सही बच्चों को बिठाया कि भाई आप लोग का जी परफॉर्मेंस के आधार पे हमने ये 12 चुने हैं। आप क्यों 3-3 महीने लिस्ट को दबा के रखते हो, किसी को बताते ही नहीं हो? तो मतलब कहीं तो गड़बड़ है। तो ये थे हमारे साथ अजय ठाकुर जी। देखते हैं अब इनकी बातों का एसोसिएशन पे क्या असर पड़ता है, इनकी मांगों को जायज़ माना जा रहा है, क्या माना जा रहा है, तो देखते हैं आप।